दोस्तों ये लड़की यहाँ पे बैठी हुई रहती है, तभी यहाँ पर एक आदमी आके इस लड़की को बोलते हैं, अगर तूने इस लकड़ी के मदद से एक तरवाल बना दिया तो मैं तुमको 10 लाख रुपया दूंगा। तभी ये लड़की इस चैलेंज को एक्सेप्ट कर लेती है। उसके बाद ये लड़की जंगल चली जाती है और जंगल से एक लकड़ी को लाकर उसमें तरवाल का निशान बना के उसको बहुत अच्छी तरीके से काटने लगते हैं। दोस्तों अगर आपको भी इस लड़की का कलाकारी थोड़ी सी भी अच्छी लगती है तो इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर देना। दोस्तों इतना मेहनत करने के बाद फाइनली तरवाल बन के रेडी हो जाते हैं। अब जैसे ये तरवाल ये भाई साहब देखते हैं, ये तो बहुत ज्यादा चौंक जाते हैं।